इंटरनेशनल मसला है, आपको पता है। लेकिन इस बारे में जो तहकीक है, पुरानी तहकीक भी है, नई तहकीक भी, कि गेंदे का फूल जो है बड़ा उम्दा रहता है। गेंदे का फूल जो है वो आजकल बाज़ार में अवेलेबल है, और इसका तेल भी बनाया जा सकता है कि इसको आप तिल्ली के तेल में, किसी भी तेल में जो है वो ले लें गेंदे के फूल, और उसको उबालें, अच्छी तरह तेल के अंदर पकाएं, उसके बाद छान के वो तेल रखें, और वो तेल जो है अपनी नाक में डालें, तो इससे काफ़ी मसले हल होते हैं। और इसी तरीके से कलौंजी का तेल जो है सिलसिले में बहुत उम्दा है, कि कलौंजी के तेल के 2-2 कतरे जो है दोनों नथनों में डाला करें दिन में, और रात को गेंदे के डालें। और गेंदे के फूल अगर अवेलेबल हो तो 5-6 फूल जो है जहाँ पर आप सोती हैं तो वहाँ पे तकिए के करीब किसी टोकरी में या किसी तरीके से रख दें, ताकि उसको गेंदे के फूल सूंघने से भी जो है खराटे के मसले जो है वो हल हो जाते हैं। अमलतास सिलसिले में बहुत उम्दा चीज़ है रीठा और अमलतास। चूँकि आजकल सर्दी है तो रीठे के ऊपर के छिलके ले लीजिए और अमलतास ले लें, दोनों को जनाब अली अमलतास की फली और रीठे के छिलके पीस लें, पाउडर कर लें, और उसे 1-1 चमचा 1 गिलास पानी और आधा गिलास दूध में उबालिए और छान कर इससे गरारे कीजिए। तो इस जगह पे जो प्रॉब्लम होती है वो बेहतर हो जाएगी और आपके खराटे आने बंद हो जाएंगे। शाजिया साहिबा वज़ीराबाद से